Hi you guys, welcome to my channel Life is Precious once again. I'm posting a video after a long time. So guys, I'm posting a video after a very long time और बहुत दिनों से मैंने कोई भी वीडियो पब्लिश नहीं किया था. रीज़न फॉर दैट वॉज कि एक तो आई वॉज नॉट वेल एंड द सेकेंड थिंग इज़ कि मेरे सारे वीडियोज़ मैंने बहुत सारे वीडियोज़ बना के रखे थे एंड समहाउ बिकॉज एट दैट टाइम आई वॉज काइंड ऑफ व्लॉगिंग और मेरे फ़ोन में स्पेस नहीं था. फिर मैंने अपने iCloud स्टोरेज को ऑप्टिमाइज़ करवाया और ऑप्टिमाइज़ करने के बाद वो ऐसा iCloud में जाके फंसा कि वो डाउनलोड ही नहीं हो रहा था. तो अगर कोई भी इस चीज़ के बारे में जानता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि क्या करना चाहिए. मेरे बहुत सारे वीडियोस जाके iCloud में फंस गए हैं. सो बहुत टाइम मैं डीमोटिवेट हो गई. मुझे ऐसे लगा कि ओ गॉड ये क्या हो गया, मेरे सारे वीडियोस फंस गए हैं. एटलीस्ट 10-12 वीडियोस फंस गए थे. तो बहुत दिन की मेहनत होती है वो. तो मुझे फिर बहुत बुरा लगने लगा एंड देन आई सॉर्ट ऑफ लाइक जस्ट sat down and stopped making videos. I don't know why. Then one of my friends, Padmini, who also has a channel, I'll give you the link below, आप जाके उसका channel check कर सकते हो. She kind of motivated me and said कि यार जो हो गया वो बाद में देखी जाएगी, अभी जो है उसको तो करो. So I thought कि let me come back to what I used to be doing, that is reviewing stuff. And so today I'm going to review another baby kit. बेबी किट डजेंट मीन कि इसके अंदर बेबी है. दिस इज अगेन द लर्निंग एंड डेवलपमेंट किट्स दैट आई ऑलवेज रिव्यू. इससे पहले भी मैं कुछ किट्स को रिव्यू कर चुकी हूँ. अगर आपने नहीं देखा है तो मैं उनका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हो. सो मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा फेवर करती हूँ कि बच्चों को लर्निंग थ्रू प्ले होना चाहिए. एंड होता क्या है कि फॉर अ न्यू मदर बहुत सारी चीज़ें आप इनिशियली सोचते हो कि मुझे ऐसा करना है, मुझे अपने बेबी को ऐसे रखना है, मैं उसको ये सिखाऊंगी, मैं वो सिखाऊंगी. जैसे कि कहते हैं कि जो पहला बच्चा होता है इट्स लाइक एन एनसाइक्लोपीडिया और सारे संस्कार और सारी प्रिंसिपल्स असूल सारे हम उसी में भर देते हैं और दूसरे बच्चे के टाइम पे थक जाते हैं तो वो सब चीज़ माइनस में चली जाती है कि उतना ही वो शरारती हो जाता है. मे बी दैट्स वाई जो बड़ा सिबलिंग होता है बहुत ही शांत और अच्छा होता है और छोटा वाला, मैं ऐसा इमेजिन कर रही हूँ, छोटा वाला थोड़ा शरारती होता है. बट देन होता क्या है कि व्हेन वी स्टार्ट थिंकिंग कि चलो हमें ये चीज़ अपने बच्चे को सिखानी है या वो सिखानी है, धीरे धीरे एज टाइम गोज बाय वो सारा कुछ साइडलाइन हो जाता है. बिकॉज हैंडलिंग अ बेबी इज नॉट ईजी एट ऑल. एंड उसमें आप चाहते हो कि वो कुछ सीखे भी, फिर आपको घर का काम भी करना है, आपको मल्टीटास्क करना है एंड यू एंड अप गिविंग योर चाइल्ड द मोबाइल टू सी. उसमें आजकल इतने सारे राइम्स हैं, आप वो दिखाने लग जाते हो और बच्चे उस चीज़ पे एक्सपर्ट हो जाते हैं रादर देन थिंग्स जो उनके मोटर स्किल्स को डेवलप कर सके. सो मैं हमेशा इन चीज़ों को इनकरेज करती हूँ. इवन दो माई सन इज स्टिल नॉट 2 years ओल्ड, ये सारे किड्स 2 years ऑनवर्ड स्टार्ट होते हैं. बट मैंने अपने बच्चे को जो है आई थिंक 1.5 से पहले से शुरू करा दिए थे. एंड यू वोंट बिलीव इट, हम हमेशा अपने बच्चों को अंडर एस्टिमेट करते हैं, वो इतना ब्यूटिफुली सीख जाते हैं और सबके बच्चे अलग अलग पेस पे सीखते हैं. किसी के बच्चे बहुत जल्दी पिकअप कर लेते हैं, किसी के बेबीज शुरू में पिकअप नहीं करते हैं एंड सडनली यू विल कैच देम वन डे डूइंग समथिंग जो आप उनको कुछ दिन पहले सिखा रहे थे और फिर आप फ्रस्ट्रेट होकर छोड़ देते हो कि मेरा बच्चा नहीं सीख पा रहा है तो छोड़ दो. उसको भी फ्रस्ट्रेट मत करो, खुद को भी मत करो. बट सडनली वन फाइन डे यू विल फाइंड कि वो उसी चीज़ को बच्चा अपने आप खेल रहा है अकेले में. आई थिंक बच्चे जल्दी वो चीज़ करते हैं जो हमारे सामने नहीं कर रहे होते हैं. सो लेट्स ओपन दिस. दिस इज कॉल्ड, ये फर्स्ट क्राई की किट है. दिस इज कॉल्ड इंटेलिकेट एंड ये भी 2 years ऑनवर्ड स्टार्ट होती है. अभी तक मैंने इसको अनबॉक्स नहीं किया है तो मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या है, क्या डिटेल्स है. तो लेट्स अनबॉक्स इट टुगेदर. मैं इसके टेप थोड़े खोल लेती हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा, फिर मैं वापस आती हूँ. तो सबसे पहले तो आई रियली लाइक द पैकेजिंग बिकॉज ये अकेला ऐसा 3 किट्स मैं दिखा चुकी हूँ ऑलरेडी जो बच्चों के इंटेलिजेंस के लिए होते हैं, लर्निंग थ्रू प्ले वाले. उनका सबका पैकेजिंग ऐसे था कि मतलब द बॉक्स द किट वॉज देयर एंड किट के ऊपर एक नॉर्मल पतला सा गत्ता टाइप का चढ़ा हुआ था, बिल्कुल पतला, जस्ट लाइक अ कवर, लाइक अ स्लाइड ऑन कवर.
ये पहला ऐसे आया है इस तरीके से एंड काफी अच्छे से है, पैक्ड है। जबकि देखो ये भी ब्रूज्ड एंड बैटर्ड है। अब ये तो आने में हो जाता है, बट लेट्स सी कि कैसा एक्सपीरियंस रहता है हमारा इसके साथ। कहाँ कहाँ टेप लगे हुए हैं, मैं सोच रही हूँ इसको खोलूँ कैसे। कभी कभी लाइफ में चीजें बहुत सिंपल होती है पर हम कॉम्प्लिकेट कर लेते हैं। मैं इसको कभी यहाँ से खोल रही थी, कभी यहाँ से, बट ये सिंपली ऐसे ही खुलना था। एंड ये इतने अच्छे पैकेजिंग में है, मुझे लगा कहीं इसके अंदर ही सामान ना हो, तो यही कहीं इंटेलिकेट का बॉक्स ना हो। बट आप ये देखो, ये अरे बाप रे, ये इस तरीके से किट आया है, वेरी वेल पैक्ड। एंड ऊपर ये बिल चिपका हुआ है। सो ये 1499 का किट है, मतलब 1500 रुपए का। अगर कोई डिस्काउंट या कूपन मुझे कोड मिलेगा तो मैं नीचे लिंक डाल दूंगी। एंड इसके साथ मुझे लेंस कार्ड का एक कूपन फ्री आया है, जिसमें कि जो मुझे अभी दिख नहीं रहा, वो चिपक गया है। चलिए पहले इसको ही अनबॉक्स कर लेते हैं। ये भी अच्छा खासा रैप्ड है। दिस इज द पैकेजिंग एंड इट सेज लर्न थ्रू प्ले, play is the work of the child, learn by doing, what the hand does the mind remembers, which is absolutely true। अगर कुकिंग में भी आप देखोगे, आप किसी से रेसिपी पूछोगे आप हमेशा भूल जाओगे, लेकिन एक बार आपने बना लिया ना तो बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि आप उस रेसिपी को भूल जाओ। तो आप ये देखो, जब ये बड़ों में काम करता है तो बच्चों में भी काम करता है। लर्न थ्रू रीइंफोर्समेंट, रेपिटेशन इज द सीक्रेट ऑफ परफेक्शन। वेरी करेक्ट। अगर आप बार बार किसी चीज को रिपीट करोगे, एक रेसिपी को 10 बार बनाओगे तो हमेशा याद रहेगा। सो ये मैं मम्मी से इस तरीके से रिलेट करवा रही हूँ बात, ताकि उनको भी पता लग जाए। तो ये थोड़ा सा सेटिस्फाइंग वाला काम कर लेते हैं, इसको निकालना। आई रियली लव द किट, जिस तरीके से बना हुआ है। आई लाइक द डिजाइन, बड़ा क्यूट कुछ स्टोरी टाइप बना हुआ है। एंड द थीम इन दिस वन इज नेचर लवर। So this is a 2 to 3 year वाला box, okay? And इसके पीछे लिखा हुआ है, did you know that it's during the first 6 years of your child's life that 80% of the brain development takes place। तो पहले 6 साल में development takes place। and आप भी जानते होंगे बच्चे कितने questions करते हैं। बेस्ट पार्ट इज कि इसका जो कंटेंट्स है, द कंटेंट्स और द कंटेंट्स वट एवर यू वॉन्ट टू से, इज ऑल रिटन हियर। ये इतने कंटेंट्स हैं इसमें, और कितने हैं ये 12 हैं। तो सारे का सारा बाहर लिखा हुआ है कि इसके अंदर क्या क्या है। मैच द पेयर्स, अ लॉजिकल प्ले विद 12 पिक्चर कार्ड्स। तो उसको खोल ही लेते हैं और डिस्कस कर लेते हैं कि क्या क्या है। ये खोलने में बार बार मुझे दिक्कत हो रही है, बस ज्यादा अच्छी पैकेजिंग में यही हो जाता है। देखा, मैंने बोला था ना, लाइफ कभी कभी सिंपल होती है, हम कॉम्प्लिकेट कर लेते हैं। मैं यहाँ से इसको खोलने की कोशिश कर रही थी, जबकि यहाँ अच्छा खासा लिखा हुआ है ओपन मी। सो दिस बी सेज ओपन मी, तो लेट्स ओपन इट। ओह सो क्यूट, सो क्यूट। ओके, दिस इज हाउ द बॉक्स लुक्स। एंड यहाँ पे सारी एक्टिविटीज दी हुई है, लर्निंग एक्टिविटी 1 2 3 सारे दिए हुए यहाँ पे। सबसे पहले मुझे नजर आए ये क्यूट से स्टिकर्स। देन आई सॉ दिस वंडरफुल बुक। आई लव इट कि ये थोड़ी सी ज्यादा मैच्योर बच्चे वाली बुक है, क्योंकि पहले वाला जो मुझे मिला था वो बुक ईमो के ऊपर था, एंड उसमें सिंगल एक एक बना हुआ था, बस खाली वही ईमो ही बना हुआ था, कुछ स्टोरी नहीं थी। बट इसके अंदर थोड़े ज्यादा लोग हैं। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं तीनों का कंपैरिजन वीडियो बनाऊं तो मुझे आप बता देना, आई विल डू दैट, कि तीनों में क्या क्या डिफरेंस है। कोई भी लर्निंग किट कभी बुरा नहीं होता, हमेशा वो आपके बच्चे के लिए अच्छा ही करता है। बट स्टिल मैं बना दूंगी कि किसमें क्या चीज ज्यादा अच्छी थी। इसमें मुझे ये चीज अच्छी लगी, एक में स्टोरी बुक नहीं आई थी, एक में आया था, उसमें एक ही कैरेक्टर था। That's what I try to say. And this is a story with lots of characters, and the story's name is The 3 Billy Goats. And this you can read to your child. Don't worry, आपका बच्चा बोल नहीं सकता। अगर अभी इस स्टेज पे छोटा है, आप सोचते हो कि बोल नहीं रहा है, अभी क्या स्टोरी समझेगा, आप स्टोरी सुनाओ। चाहे बच्चा
आपको लग रहा है कि समझ नहीं रहा है, बच्चा सब समझ रहा है, कुछ ना कुछ तो ग्रास्प कर ही रहा है। थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो आपको पता लग जाएगा क्या ग्रास्प कर रहा है। सॉरी, हम ज्यादा बोल रही हूँ तो खांसी आ रही है। नेक्स्ट इज माई लर्निंग कैलेंडर। आई होप आप देख पा रहे हो। द लर्निंग कैलेंडर says week 1 and it is week wise. There is week 1, 2, 3 and 4 and इस कैलेंडर में दिखा रहा है मैच द पेयर्स। पहला है डे 1 पे, देन डे 2 पे कलेक्ट नेचुरल ऑब्जेक्ट्स एंड मेक अ नेचर टेबल। डे 3 में मैच स्टिकी नोट्स टू नेचुरल ऑब्जेक्ट्स। सो सारे एक्टिविटीज 3-3 दिन क्या क्या सिखाना है बच्चे को, इस हिसाब से दिया हुआ है। सो दिस इज इंटरेस्टिंग, क्योंकि क्या होता है कि आप डब्बा खोल के बैठ जाते हो, फिर आप सोचते हो कि अब मैं इसमें क्या करूं। चलो आज के दिन मैंने ये सिखा दिया, तो व्हाट यू एंड अप डूइंग इज ओपनिंग ऑल द एक्टिविटीज। मैं भी यही कर रही थी अभी तक। अब ये कुछ मिला है इंटरेस्टिंग कि ये दिस इज लाइक अ चार्ट जो आपको बता रहा है आप क्या क्या कर सकते हो, तो दिस इज बेनिफिशियल। बिकॉज मैं भी क्या कर रही थी ना, एक एक्टिविटी हो जाता था, 15 मिनट का स्पैन होता है, बच्चे 15 मिनट में हो जाते हैं बोर, फिर भागते हैं इधर उधर, फिर आपको लगता है अच्छा दूसरी एक्टिविटी खोल के देखते हैं, तो आप खुद ही कुछ ज्यादा ही लर्न करना चाहते हो, तो ऐसा हो जाता है। नेक्स्ट इज द हैप्पी ट्रैकर, एबल टू होल्ड पिकअप एंड मैनिपुलेट ऑब्जेक्ट। वाओ, दिस इज रियली नाइस, आई रियली लाइक दिस। ये क्या है कि हैप्पी ट्रैकर इज बेसिकली आपको हैप्पी करेगा या बच्चे को हैप्पी करेगा, जैसे आप समझ लो। तो जो जो आपका बच्चा सीखता जा रहा है इसमें साथ साथ, सो आपको वो टिक करते जाना है। एंड एवरी चाइल्ड इज इंटेलिजेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। किसी भी बच्चे को आपस में कंपेयर नहीं करना चाहिए, हर बच्चे की ग्रास्पिंग पावर अलग होती है, कभी भी आप कंपेयर मत करें अपने बच्चे को। सो इसके अंदर ये सब दिया हुआ है। देन लेट्स ओपन द किट्स। सो आई रियली लाइक द पैकेजिंग। आप मेरे बाकी वीडियोस अगर नहीं देखे हैं, मैं लिंक दे दूंगी, आप देख लेना कि उसमें कपड़े के बैग की पैकेजिंग आई थी, बट वो बहुत पतली थी। सॉरी, एरोप्लेन जा रहा है ऊपर से। तो इस तरीके से ये एक्टिविटीज दी हुई हैं। लेट्स स्टार्ट विद द एक्टिविटीज। सो द फर्स्ट एक्टिविटी सेज लर्निंग एक्टिविटी। इस तरीके से पैक थी, तो मैं थोड़ा खोल रही हूँ उसको। आई रियली लाइक द पैकेजिंग। सॉरी, वो टेयर हो गया जो बीच में लिखा हुआ था। एक्टिविटी का है। ओके, सो द फर्स्ट एक्टिविटी 2 to 3 ईयर ओल्ड के हिसाब से है ये। पीछे बैकग्राउंड में मेरा बेबी चिल्ला रहा है, वो अंदर मेरे हस्बैंड के साथ है, सो डोंट वरी। और वो बीच बीच में ये करना मांगता है कि लाइक यू नो व्हाट ही डज, ही पॉइंट्स एट थिंग्स एंड सेज कि ये क्या है, तो हमें उसे बताना होता है। अब समझ नहीं आता कि हम उसको पढ़ा रहे हैं या वो हमें पढ़ा रहा है। नाउ दिस सेज मैच द पेयर्स। दिस इज द फर्स्ट एक्टिविटी। आई एम हैप्पी कि दीज आर फ्लैश कार्ड्स। फ्लैश कार्ड्स बच्चों को अच्छे लगते हैं, आप उनको देख देख के, वैसे भी वो पॉइंट करके चीजें पूछ रहा है, तो उसी तरीके से आप कर सकते हो कि वो बग है, ये बर्ड है, ये सब चीजें। एंड देन यू हैव टू मैच द पेयर्स। ओके, नाउ मैच द पेयर्स इज 2 पेयर ऑफ बर्ड्स हैं। अब आपको ये दोनों चिड़िया मैच करनी है। इट्स लाइक दैट, कलर्स आर डिफरेंट। और यहाँ पे पूरे बना रखे हैं कि कौन से कलर्स हैं। देखो 2-2 चिड़िया है ना इसमें। सो दिस इज हाउ दिस वर्क्स। आई रियली लाइक फ्लैश कार्ड्स, बच्चों के सीखने के लिए इजी हो जाता है। नेक्स्ट खोलते हैं, जल्दी जल्दी बता देती हूँ ताकि आप लोग को भी बहुत बोरिंग ना लगे। अगर आपको लग रहा है कि बीच बीच में मैं कुछ स्किप कर रही हूँ या आप बोर हो रहे हो, तो आप उसको स्किप करते चले जाना। अब प्रॉब्लम ये लाइन वाइज नहीं लगे हुए हैं, ये ऊपर नीचे लगे हुए हैं। 2 एकदम नीचे है, 3 एकदम ऊपर था। सो दिस इज द नेक्स्ट वन। ये भी लर्निंग एक्टिविटी है। सब पे लिखा हुआ है कि आपको अपने बच्चे के साथ रहना है आसपास। सो नेक्स्ट खोल लेते हैं। सेकेंड एक्टिविटी में समर विंटर, ये A4 साइज शीट्स हैं। नहीं, A4 साइज शीट नहीं है, ये एक चार्ट टाइप का है। दिस इज व्हाट दिस इज, समर विंटर एंड मॉनसून। तो इसमें सीजन्स दिए हुए हैं। एंड अंदर क्या है बैग में देख लेते हैं। मैग्नीफाइंग ग्लास। Okay, the name of this is I Spy. Okay,
I Spy is the name of the activity. एंड पिक्चर शीट दी है, एक्टिविटी ग्लास दिया है, आपको करना क्या है, ओके सो आपको क्या करना है, इस तरीके से मैग्नीफाइंग ग्लास दिया हुआ इन्होंने साथ में ये, एंड आपको बच्चे को चार्ट पे ये इस तरीके से दिखाना है और एक एक चीज बच्चे को बतानी है कि ये आइसक्रीम खा रहा है या ये सैंड में खेल रहा है या ये क्या कर रहा है, वो आपको उस तरीके से दिखाना है। मैग्नीफाइंग ग्लास पे पहले ही लिखा हुआ है मेड इन चाइना, तो दिस इज हाउ इट वर्क्स। तो ये है इंटरेस्टिंग, समथिंग डिफरेंट देन पजल्स एंड पेंटिंग, वो तो सब में ही आता है। देन नेक्स्ट खोल लेते हैं। अच्छा मैं रैंडमली खोल रही हूँ यार, 4 5 3 एक साथ नहीं खोल रही, चलो 3 मिल ही गया मुझे। नाउ थर्ड वाला खोलते हैं। थर्ड वाले में मुझे बाहर से कुछ अच्छे फ्लावर्स टाइप के नजर आ रहे हैं, देखो। ओके सो ये पजल्स हैं, तो इसमें जो है कलर मैचिंग है मेरे ख्याल से, तो बच्चों को या पेटल पजल्स, तो ये अभी डिटैच हो जाएगा, अभी अटैच हुआ है। तो बच्चों को ये कलर्स मैच करने हैं, जैसे ये रेड वाला है, सॉरी थोड़ा सा वो हाँ, तो इस तरीके से है, जैसे ये पिंक है, इसको बच्चे को इसके साथ अटैच करना है। सो दिस इज लाइक दिस पजल नाइस की 2 पीस वाला पजल है, क्योंकि 2 से 3 साल का बेबी जो होता है उसके लिए 2 पीस वाले पजल ज्यादा अच्छे रहते हैं, बिकॉज इट्स जस्ट लाइक 2 पीसेस, तो ज्वाइन करना इजी होता है। 3-4 पीसेस को फिगर आउट नहीं कर पाते बच्चे अगर वो मिक्स हो जाए, जैसे कि अगर आपने एक एलिफेंट और जिराफ वाला है और वो पजल्स मिक्स हो जाएंगे तो वो पता नहीं लगा पाएगा कि जिराफ का सर कहाँ है, कहाँ लगाना है, और एलिफेंट का कहाँ लगाना है, क्योंकि थोड़े छोटे होते हैं तो उतना भी जल्दी एडवांस नहीं हो पाते। सो दिस इज द 4th एक्टिविटी दैट आई एम ओपनिंग। मोस्टली ये कार्ड गेम्स टाइप के ही है। सो इसमें ये मिला है कपड़े वाला क्लिप, आई एम वंडरिंग क्या है, थैंकफुली वुडन है ये, एंड ये ट्री, कैटरपिलर और टर्टल्स और पीछे फ्लावर्स और नंबर्स दिए हैं। लेट्स सी क्या है इसके अंदर, इंस्ट्रक्शन शीट से पता लग जाएगा। नेचर मैथमेटिक्स, ये पेग्स दिए हैं। ओके सो व्हाट द चाइल्ड हैज टू डू इन दिस, अगर एक ट्री है तो आपके बच्चे को एक पे ये ऐसे लगाना है कि ये एक ट्री है। अगर जैसे ये लीव्स है और ये कितने लीव्स है, 1 2 3, तो आपके बच्चे को यहाँ 3 के ऊपर ये लगाना है। सो दिस इज द एक्टिविटी। आपको लग रहा होगा कि क्या है और ये मतलब इस तरीके से बच्चा कैसे करेगा, बट आई एम टेलिंग यू इट्स रियली इंटरेस्टिंग व्हेन यू डू इट विद योर चाइल्ड। आपको अंदर से देख देख के खुशी होती है कि अरे वाह यार इसने ये कर लिया, अरे वाह ये भी कर सकता है, मैंने तो कभी सोचा ही नहीं था, मुझे लगा ही नहीं था। क्योंकि आप घर पे कहाँ इन्वेंट करोगे ये सब चीज़ें, तो लोग आपके लिए इन्वेंट करके दे रहे हैं कि लो भाई अपने बच्चे को सिखाओ कुछ, तो और आप भी सिखा रहे हो, बट देन यू नो यू आर डूइंग समथिंग डिफरेंट, दे आर ट्राइंग टू गिव यू समथिंग डिफरेंट। ओके नाउ ये बी वाला कुछ है, तो ये मुझे लग रहा है बी का हाउस है क्या है ये, एंड देन दिस इज द फ्लावर, देन दिस इज द बी, एंड ये पॉम्पॉम्स दिए हैं साथ में। ये एक्टिविटी आपको बच्चे के साथ करनी होगी क्योंकि ये आई थिंक 6 नंबर पे है, तो ऑब्वियस सी बात है कि थोड़ा सा नहीं 5 नंबर पे है, थोड़ा सा एडवांस है। सो दिस इज व्हाट यू हैव टू डू। आपको पॉम्पॉम्स लगवाने हैं इसके अंदर बच्चे के साथ, ऐसे स्टिक नहीं करना है, बस ऐसे खेलना है उसके साथ। सो दिस इज वन अदर वन। सो व्हेन यू मैं हमेशा ये बोलती हूँ कि आपको जो भी किट पसंद आए एक ट्राई करके देखो, हमेशा एक बाय करके देखो कि आपके बेबी को कौन सा किट खेलने में मज़ा आ रहा है। जस्ट आप वो बाय करके देखो, आपको अच्छा लगेगा तो
आप आगे सब्सक्राइब कर सकते हो। ओके, अगेन दिस एक्टिविटी हैज लॉट ऑफ थिंग्स। इट हैज अ बटरफ्लाई जिसके ऊपर ये आई कांट एक्सप्लेन व्हाट काइंड ऑफ अ शीट इट इज लाइक अ बटर पेपर टाइप, बट बेटर क्वालिटी बटर पेपर। थ्रेड दिया है, ग्लेज पेपर दिया है, ग्लू दिया है, एंड ओके, सो आपको इसके छोटे छोटे शीट्स काटने हैं और आपको इस पे बच्चे से स्टिक करवाना है ग्लू से। एंड देन यहाँ पे एक होल दिया हुआ है और इन्होंने एक थ्रेड दिया हुआ है, तो आप अपने बच्चे का आर्टवर्क अपने घर में लटका सकते हो। द मटीरियल इज गुड क्वालिटी, आई रियली लाइक इट। ये जो चीज़ है वो मैं अभी अपने बेबी से नहीं करवाऊंगी। ऑब्वियसली 2 to 3 years का है, मतलब आप इसको रख भी सकते हो। आप बाद में जो बड़े वाले जैसे आपने मान लो आपने ले लिया इसका सब्सक्रिप्शन, तो कुछ गेम्स आप उठा के अंदर रख दो ताकि आपके पास हर मंथ के लिए कोई गेम हो। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? लाइक अगर वो बड़ा भी हो जाए, 2.5 साल का हो जाए, 2.25 साल का हो जाए, तो आपके पास आगे के लिए भी तो कोई गेम होनी चाहिए ना, तो आप वो भी रख सकते हो। तो जैसे ये स्टिकिंग वाला गेम है या पेंटिंग वाले गेम्स है, ये मैं उठा के रख देती हूँ बिकॉज अभी वो करना मांगता है, बट मुझे ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा रुक के मैं उसको करवाऊंगी व्हेन ही विल हैव मोर फन। अभी तो ये है कि मैं जैसा बताऊंगी वैसा करेगा। अभी उसके लिए पिक्चर कार्ड्स, मैग्नेट्स वाले, पजल वाला, थ्रेड में वो एरोप्लेन वगैरह लगवाने वाला, वो सब अच्छा है उसके लिए अभी के लिए। ओके, नाउ दिस इज अ शेफ्स हैट विच आई रियली लाइक। इसी में मुझे फोटो खिंचाना चाहिए था। एंड ये एक प्लेट है और ये एक वुडन नाइफ दिया हुआ है। ओके, सो इसमें आपको अपने किचन से चीज़ें इन्वॉल्व करनी है, बच्चे को सिखाना है क्या क्या लेना है। आप ये सब लोगे तो आई थिंक फ्रूट चाट बनाएगा आपका बेबी। तो ये सब इसमें लिखा हुआ है कि आपको किचन से क्या लेना है, आपको यहाँ से क्या मिला हुआ है। सो दिस इज हाउ यू प्ले दिस कैप इज रियली इंटरेस्टिंग। अगेन लाइक आई टोल्ड यू कि इसमें थोड़ा सा मेरा बेबी बड़ा हो जाएगा, देन आई विल यूज दिस। लाइक अभी तो वो 2 साल का भी नहीं है, जैसे कि 2.25 साल का हो जाएगा, देन आई विल टेक दिस आउट बिकॉज देन ही विल ऑल्सो हैव फन ना। अकेले मेरे को ही मजा आता रहेगा कि काट रहा है ये सब, जबकि बच्चे अभी से करना चाहते हैं ये सब चीज़ें। मेरा बेबी अभी से ये सारी चीज़ों में आ जाता है किचन में हेल्प करने के लिए, बट स्टिल मैं ये वाला थोड़ा सा साइड रखूंगी। ये पेंटिंग वाला लग रहा है मुझे, लीफी बैग, ड्राई लीव्स। ओके, this is again something nice. I like it that they are very creative and they have done these DIYs जिसको आप they are kind of DIYs जो आप अपने बच्चे का संभाल के रख सकते हो। So they've given this bag, they've given these leaves. अच्छा, they've given leaves also, मुझे लगा leaves लेने पड़ेंगे। So they are these nice leaves, good quality leaves. पत्ते के हैं कि किस वो सॉरी पत्ते के हैं कह रही हूँ, कपड़े के हैं कि किसके हैं। एंड दे हैव गिवन दिस वुडन प्लेट पैलेट जो भी आप कहो, एंड ये ग्रीन कलर दिया हुआ है। सो बच्चों को क्या करना है, वो ग्रीन कलर में उसको डिप करके ये बैग को डिज़ाइन करना है आपको। एंड जस्ट सी आपका बेबी कितना इस चीज़ में इन्वॉल्व होगा, कितना अच्छा लर्न करेगा, और आप इस चीज़ को संभाल के भी रख सकते हो। ऐसा नहीं है कि बच्चे ने करा और फिर बेकार हो गया और उसको फेंकना पड़ा। कितनी क्यूट चीज़ है ये। So this is like good craft work that they have involved. It's not just puzzles and toys and a storybook. It's a combination of a lot of things. So I really like this IntelliKit, and a big thumbs up from my side because games are one side. Games बच्चा खेलता है फिर साइड हो जाती हैं वो चीज़ें, कई चीज़ें गुम हो जाती हैं। बट दिस इज समथिंग नाइस कि इसके अंदर टॉयज भी है, स्टोरी बुक भी है, फ्लैश कार्ड्स भी है, पेंटिंग भी है, DIY भी है, बहुत सारी चीजें हैं बच्चे को इन्वॉल्व करने के लिए। पॉम पॉम्स वाला दिया हुआ है, बहुत कुछ दिया हुआ है। सो दिस इज द 9th एंड द लास्ट एक्टिविटी। आई डोंट नो उसमें 12th की लिखी थी शायद वो बुक को लेके। सो 9th एक्टिविटी क्या है? ओके, नाउ 9th एक्टिविटी इज दीज आर 1 मिनट, इसमें कुछ रह गया है, नहीं रह गया है। ओके, सो 9th एक्टिविटी इज ये A4 साइज कलर्ड शीट्स हैं, दे आर लाइक वर्कशीट्स। तो जैसे ये एक है, इसमें आपके बच्चे को डायगोनल लाइन बनाना सीखना है। देन सेकंड इज अ डे मैथ्स, ये आप सिखा सकते हो बच्चे को कौन से में क्या कलर भरना है।
नाउ इफ यू गो टू आस्क मी कि आप कैसे ये चीज सिखा रहे हो, ये देखो वही कलर वाला डिप करके, एंड आप बोलो कि ये थोड़ी ना बच्चे कर सकते हैं। लेट मी टेल यू वन थिंग, मेरा बेबी जब 1 year old था, जैसे ही वो 1 year old हुआ, मैंने उसको ऐसे ही एक दिन बोला कि कुछ लाइन खींच के दिया क्रेयॉन से, उसके हाथ में दिया एंड उसको 1 लिखना सिखाया। ओके, जस्ट ऐसे ही। एंड वन डे आई कॉट हिम डूइंग दैट ऑन अ पेज। वो खुद ही जाके किसी बुक में ऐसे 1 बना के लिख रहा था, एंड वो इतना ज्यादा उस चीज को कर चुका है कि उसको 1 की इतनी प्रैक्टिस हो गई है कि मेरे घर के मोस्टली जितने बुक्स, न्यूज़पेपर्स, एक तो दीवार पे भी या चेयर पे, दीवार पे नहीं सॉरी दरवाजे पे किया उसने, और चेयर पे सब जगह उसने जाके 1 स्क्रिबल किया है। तो 1 लिखना उसने तब से सीख लिया। तो अगर आपका बेबी इतना जल्दी पिकअप कर सकता है, आपको सिर्फ एक एफर्ट लेना है, थोड़ा सा। आप थोड़ा सा एफर्ट लो, बच्चे साथ में जल्दी से पिकअप कर लेते हैं। तो अगर आप इतना भी एफर्ट ले लेते हो और आपका बेबी अगर उसमें 1 लिखना सीख सकता है, तो डायगोनल लाइंस भी सीख सकता है, कलरिंग भी सीख सकता है। मेरे बच्चे के पास भी बहुत सारे कलरिंग बुक है। आप भी अपने बच्चे को ये सारी चीजें शुरू करो, कुछ तो शुरू करो। एक कोई आप बॉक्स मंगा लो। इतना दिमाग खुद देखो, मदर्स के पास कभी भी टाइम नहीं होता है इतना सारा एक्टिविटी ढूंढने के लिए, दिमाग लगाने के लिए। हम ज्यादा से ज्यादा क्या करते हैं, कुछ बोल्स ले लेते हैं, उसमें कुछ बीन्स ले लेते हैं, कोई राजमा ले लिया, चना ले लिया, उसको बोलते हैं पोर करो, चम्मच से डालो, विच आर वेरी गुड एक्टिविटीज। बट वो कितने दिन करेंगे हम लोग? फिर अगर हम लोग साइड हो गए, पता लगे बच्चा राजमा मुंह में डाल रहा है, तो बहुत सारी चीजें हैं, आपको साथ में रहना पड़ता है। ये चीजें ऐसी हैं कि किसी ने आपके लिए दिमाग लगाया, आपको बस लेके उसको यूज करना है, अपने बच्चे को सिखाना है। ऑफकोर्स आपको तब भी साथ में बैठना ही है, बट स्टिल यू नो इट इज, आपको दिमाग कम लगाना है, बस आप फ्री रह सकते हो। और अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको आप एक बॉक्स मंगा के देखो, और उसमें बहुत सारे थीम्स हैं उनके, उसमें आप जाके चेक कर सकते हो। और लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी अगर मुझे मिला तो, बिकॉज फर्स्ट क्राई की जो लिंक्स होती है वो बहुत लंबी होती है, बट मैं देख लूंगी कि अगर डिस्क्रिप्शन में ऐड हो जाता है तो मैं कर लूंगी। And that's it for today's review. I really like the box because it's a mixture of a lot of things. It's not only just toys and khilona. So I really like the box, and now I have to go. So thank you so much for watching the video. I hope आपने सारा वीडियो देखा हो। आप skip कर सकते हो जहाँ जहाँ आपको लग रहा है एक्टिविटी खाली देखनी है। And if you like my video, so kindly please like। पै कर पीछे, इधर से भी पैपे हो रही है और पीछे से भी पैपे हो रही है। एनीवेज, इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को नीचे ही है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल। मैंने बहुत दिन बाद वीडियोस बनाना शुरू किया है, मुझे थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए। एंड नोटिफिकेशन बेल प्लीज प्रेस कर दीजिएगा, सो दैट एज सुन एज आई मेक अ वीडियो तो आपको मेरा चेहरा ऐसे नजर आए और आपको लगे अगर अच्छा तो प्लीज वॉच कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद मी। बाय बाय।